ओह, ये रहे पोकोयो और उसके दोस्त। ऐसा लगता है ये सभी मिलकर एक इमारत खड़ी कर रहे हैं। नमस्ते पोकोयो। नमस्ते। नमस्ते एली। नमस्ते पेटो। पर क्या ये इमारत तो लहराने लगी है? अरे रे रे रे। कमाल का कैच पकड़ा एली। वैसे आज सभी मिलकर इस इमारत को खड़ी करने में लगे हैं। पेटो, क्या हुआ पेटो? ओह, ये पेटो को क्या हो गया पोकोयो? ये अजीब सी आवाजें क्यों निकाल रहा है? पोकोयो, देखो तो। क्या आप में से कोई पोकोयो और बाकी सबको बताएगा कि पेटो को हुआ क्या है? हिचकी आ रही है। बिल्कुल सही, पेटो को हिचकी आ रही है। हिचकी। ओ, फिक्र मत करो पेटो, हिचकी आना कोई बड़ी बात नहीं है। पर हाँ, ये परेशान जरूर करती हैं। क्या तुम अपनी हिचकियों से छुटकारा पाना चाहते हो पेटो? क्यों ना हम सब मिलके पेटो की हिचकियां बंद करने का कोई तरीका निकालें। सोचो सोचो, सब सोचो। ओह, लगता है एली को कोई तरकीब सूझी है। ओह, ये एली क्या कर रही है? ओह, एली चाहती है कि पेटो सांस को रोक कर रखे। तरकीब बुरी नहीं है एली, क्या तुम आजमाना चाहोगे पेटो? ठीक है पेटो, 3 की गिनती पर लंबी सांस खींचो और रोको। 1, 2, 3। बहुत बढ़िया पेटो, ये जरूर काम करेगा। पेटो, बताओ तो, क्या आप सब ठीक है? ओहो, वैसे ये तरकीब थी तो अच्छी। ओह, तुम्हें भी कोई तरकीब सूझी है पोकोयो? अच्छा, तुम भी बताओ। ओह, ये पोकोयो कर क्या रहा है? अरे गिर जाओगे, ये क्या हरकत है? शैतानी बाद में, पहले पेटो के बारे में सोचो। ओह अच्छा, समझ गया। तुम्हारा मतलब है कि सिर के बल खड़े होने से पेटो की हिचकियां बंद हो जाएंगी। वैसे तुम क्या सोचते हो पेटो? क्या आजमाना चाहोगे? ठीक है, पर पेटो जरा ध्यान से। मेरे ख्याल से इस बार ये काम कर गया। अरे वाह, शाबाश पोकोयो। ओह नहीं, वैसे ये तरकीब भी मुझे अच्छी तो लगी थी पोकोयो। ये क्या एली, तुम सोचती हो कि एक पैर पे कूदने से हिचकियां बंद हो जाएंगी? क्या सोचती हो पेटो? ये कुछ अटपटा सा है, पर कुछ कह नहीं सकते। वैसे पेटो को ठीक करने के लिए सभी को एक पैर पर कूदना चाहिए। ये तो एक मजेदार खेल लग रहा है। काश मैं भी तुम्हारे साथ इसे खेल पाता, पर फिर कभी। अभी तो पेटो को ठीक होना चाहिए बस। वैसे अच्छी बात है कि कोशिश तो की। अब ये पोकोयो क्या करने लग गया? अच्छा, ये सांस भी रोक रहा है, सिर के बल भी खड़ा हो रहा है और एक पैर पर कूद भी रहा है, सब एक साथ। क्या सोचते हो पेटो? हाँ, कोशिश के अलावा कोई रास्ता भी तो नहीं। जरा नजदीक आओ पोकोयो। जब तक पेटो ये कर रहा है, मैं तुम्हें बताता हूँ कि आखिर हिचकी कैसे रुक सकती है। पर ये एक सरप्राइज है जो पेटो को नहीं पता। हिचकी बंद करने का एक तरीका है। कोई उसके पीछे जाओ और अचानक से उसे कहो, बॉ। ना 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 ना, वापस आओ, वापस आओ। पेटो को पता नहीं चलना चाहिए कि तुम उसे डराने वाले हो। ये चौंकाने वाला होना चाहिए। ओह,
छुपना ये एक बढ़िया तरकीब है पोकोयो। ये मेरे दिमाग में क्यों नहीं आया? खैर, मेरे पास एक दूसरी तरकीब है। क्यों ना आप सभी पोकोयो और एली की पेटो को डराने में मदद करें। चलो सब मिलकर बोलेंगे बू मेरे 3 गिनने के बाद। तैयार रहिएगा। 1 2 3। ओ, इस बू ने इसे डराया तो नहीं, पर इसने हमारी इमारत को जरूर लहरा दिया है। पेटो के ठीक पीछे। पेटो जरा संभल कर। पेटो, तुम्हें चोट तो नहीं आई ना? तुम ठीक हो? हिचकी बंद हो गई। ये काम कर गया। चौंकाने की वजह से पेटो की हिचकियां बंद हो गईं। बहुत अच्छा लगा। सभी ने मिलकर काम किया। बहुत खूब पोकोयो, बहुत खूब हिचकियों। बाय बाय। ओह, ये मुझे हिचकी क्यों आने लगी? चलिए फिर मिलेंगे। नमस्ते पोकोयो। नमस्ते। वाओ, पेटो को तो देखो। ये पेटो कर क्या रहा है? ये तो कोई नया खेल लगता है। पेटो, रुको तो जरा। जल्दी पोकोयो, तुम्हारे पीछे। पोकोयो, क्या तुम्हें कुछ समझ नहीं आ रहा? ये पेटो क्या कर रहा है? पेटो, पोकोयो को बताओ। मुझे लगता है पोकोयो ये नहीं जानता। ऐसा लगता है। क्या आप जानते हैं पेटो क्या कर रहा है? वो स्किपिंग कर रहा है। हाँ, पेटो स्किपिंग रस्सी से स्किपिंग कर रहा है। अब ये कौन आ रहा है? बिल्कुल। नमस्ते एली। एली भी स्किपिंग कर रही है। एली के पास भी स्किपिंग की रस्सी है। पोकोयो, इधर उधर ऊपर नीचे क्या देख रहे हो? देखो तो पोकोयो, ये कितना अच्छा कर रहे हैं। क्या तुम भी ऐसे कर सकते हो? इन्हें गौर से देखो। स्किपिंग रस्सी। पोकोयो, स्किपिंग रस्सी। ओह, समझ आया। शायद पोकोयो को भी स्किपिंग रस्सी चाहिए। अब तुम रस्सी कहाँ से लाओगे पोकोयो? अरे वाह, अब तो शायद तुम्हें रस्सी मिल गई। शुक्रिया एली। अब तुम सभी एक साथ स्किपिंग खेल सकते हो। वैसे ये खेल है बड़ा अच्छा। सभी एली की तरह करो। क्या तुम्हें सच में स्किपिंग करना आ गया है पोकोयो? 1 2 3। ओहो, वैसे जितना आसान ये दिखता है उतना है नहीं, है ना? समझ आया। क्यों ना तुम एली या पेटो से पूछ लेते हो। वो जरूर बताएंगे कि रस्सी से स्किपिंग कैसे की जाती है। अब जब आता है तो 1 2 3। ओह, चलो इस बार मैं गिनूंगा। तैयार हो? 1 2 3। पोकोयो, वो रस्सी देखो देखो, वो कहाँ गई? अब तुम क्या करोगे पोकोयो? क्या तुम नई रस्सी लाओगे या उसे ही ढूंढो ढूंढो कहाँ गई? क्या तुम्हें दिख रही है रस्सी कहाँ गई पोकोयो? ओह, माफ करना सोती हुई चिड़िया। अब तुम उसे कैसे उतारोगे पोकोयो? क्या तुम किसी की मदद लोगे? बेचारा पोकोयो, तुम रस्सी से स्किपिंग करना चाहते हो, है ना? तुम्हें मदद चाहिए, पर तुम्हें स्किपिंग करना कौन सिखाएगा पोकोयो? अब तुम
क्या करोगे पोकोयो? अरे तुम नाराज हो गए हो? इसे किससे मदद लेनी चाहिए? क्या आप में से कोई पोकोयो को बताएगा? एली और पैटो से पूछो। ये जबरदस्त सुझाव है। तुम एली या पैटो से क्यों नहीं पूछते हो पोकोयो? पोकोयो की मदद करो। ओह, अब समझ आया। अब ये सही तरीका है। अगर एली और पैटो रस्सी को घुमाने में मदद करें तो तुम स्किप करने की कोशिश कर सकते हो। तैयार हो? नहीं तो तैयार हो जाओ। हाँ, ऐसे। अरे संभल कर पोकोयो, तुम्हें तकलीफ भी हो सकती है। ओह, वो तैयार नहीं थे पोकोयो। तुम्हें स्किप करवाने के लिए रस्सी को घुमाना चाहिए था। देखो और सोचो कि अब तुम क्या कर सकते हो पोकोयो। शाबाश, फिर से तैयारी करो। वेरी गुड। क्या मैं फिर से तुम्हारे लिए गिनती करूं? तो तैयार हो? 1, 2, 3। हाँ पोकोयो, तुम ये कर सकते हो। शाबाश। बहुत खूब पोकोयो, तुमने कर दिखाया। तुम स्किपिंग कर सकते हो। देखा तुमने पोकोयो, कभी कभार किसी से मदद मांगने में कोई हर्ज नहीं है। नहीं तो कई बार मजेदार पलों को स्किप करना पड़ जाएगा। तो पूरा हुआ एक और दिन हमारे दोस्त पोकोयो के साथ। वैसे शायद अभी हम थोड़ा और स्किपिंग कर सकते हैं। बाय बाय, फिर मिलेंगे। नमस्ते पोकोयो। नमस्ते। आज तुम क्या करने की सोच रहे हो? बताओ तो। ओह अच्छा, तुम रेस्टोरेंट्स खेल रहे हो। बड़ा मजेदार है ये। वैसे मैं एली की टोपी देखकर समझ गया था कि ये खुद एक शेफ होने का नाटक कर रही है। और इसका मतलब ये है पोकोयो कि तुम एक वेटर बने होगे। तो अब तुम्हें जरूरत है जिसकी, वो है एक कस्टमर। अब काश कोई ऐसा हो जो भूखे होने का नाटक करे। मुझे लगता है यहाँ पोकोयो को हमारी मदद चाहिए होगी। क्या आप बता सकते हैं पोकोयो और एली के रेस्टोरेंट के लिए कौन बढ़िया कस्टमर बन सकता है? पैटो। ये। अभी पैटो को मनाना भी तो पड़ेगा। स्वागत है पोकोयो के नाटकीय रेस्टोरेंट में। पैटो, क्या आप बैठना नहीं चाहेंगे? हाँ, पैटो पूरी तरह तैयार है। अरे वाह, यहाँ खाने को क्या क्या है देखो तो पैटो। नूडल्स, लाजवाब। और पोकोयो, तुम कहाँ चले? नूडल्स। अरे ये एली क्या कर रही है? नूडल्स ऐसे तो नहीं पकाते एली, रुक जाओ। ये लो, अब तो पोकोयो भी बाहर गया। क्या एली अकेले खाना बना लेगी? अरे ये क्या आवाज थी? पोकोयो जाओ देखो तो एली को। खाना आ गया। लगता है कुछ मजेदार डिश होने वाली है प्लेट में। देखें तो। क्या खाना कहाँ है इसमें पोकोयो? वाह, झूठ मूठ का खाना और पोकोयो का पेट भर भी गया। वाह वाह वाह। बेचारा पैटो, लगता है इसे ये नाटक वाला नूडल्स अच्छा नहीं लगा। मीठे के लिए फल बढ़िया रहेंगे। एक संतरा, ये बढ़िया है ना? संतरा। हाँ, इस बार लगता है एली कुछ अच्छा परोसेगी। पर अरे फिर से। अरे वाह, इतनी जल्दी पोकोयो। ओह, एक संतरा। पर ये उड़ने क्यों लगा? गुब्बारा। बेचारा पैटो, उसे 2 बार बुद्धू बनाया तुमने पोकोयो। अब इस सबसे क्या फायदा होगा पोकोयो?
ओहो, मुझे लगता है पेटो ज्यादा नाराज हो गया। क्या हुआ पेटो? तुम सच में भूखे हो? पर पेटो, ये सिर्फ नाटक वाला रेस्टोरेंट है। हाँ, तभी तो हम इसे पोकोयो का नाटक वाला रेस्टोरेंट कहते हैं। ये मानना होगा। क्या तुम खुद चेक करना चाहते हो? ठीक है। ओह, नहीं ठीक है। पर पेटो कहाँ हार मानने वाला? फिर से किचन में। और यहाँ है शेफ एली, खाना बनाने का नाटक करते हुए। ये एली खाना बना रही है या बर्तनों पर कोई गुस्सा निकाल रही है? ओह, कमाल की बात है। तुम भूखे होने के बाद भी इनका साथ दे रहे हो पेटो। शर्म की बात है कि हमारे पास तुम्हारे लिए सच वाला खाना नहीं है। और ये वाकई भूखा है। असली केक। क्या कमाल की तरकीब है। केक तो पेटो को बहुत पसंद है। पोकोयो, भाग कर जाओ और उसे वापस लेकर आओ। पर लगता है इस बार पेटो को विश्वास नहीं होगा। हाँ, वो आ गया। नमस्ते पेटो, क्यों ना तुम यहाँ बैठकर थोड़ा सा केक खा लो। पर क्या इस बार ये सच है? हाँ, पहले से सावधान रहना अच्छा है पेटो। पेटो, नहीं नहीं नहीं, ओ नहीं नहीं पेटो, नहीं नहीं पेटो पेटो पेटो, नहीं। पोकोयो, पेटो को लग रहा है कि केक नकली है। वो इसे गिरा देगा, पक्का, देख लेना। ओहो, हम क्या करें? समझा। क्या आप हमारी मदद करेंगे? क्या आप पेटो को असली केक के बारे में बताने में मेरी मदद करेंगे? पेटो रुको, ये सच का केक है। ओह नहीं, पेटो, हाँ, एक और खुश कस्टमर। बहुत खूब पोकोयो और बहुत खूब केक। जल्द मिलेंगे।